हेल्थ के रिलेटेड जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ टिप्स चैनल को और साथ ही प्रेस कीजिए बेल आइकन को, जिससे हमारी हर नई वीडियोस की डेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, चाहे खांसी कितनी भी पुरानी क्यों ना हो और चाहे नई हो, आज हम खांसी को ठीक करेंगे। दोस्तों, आपको 20 से 25 तुलसी के पत्ते लेने हैं और उन्हें अच्छे से कूट देना है। आप उसको इस तरीके से कूट दीजिए और कूटने के बाद इसको बिल्कुल महीन पीस लेना है आपको, ताकि इसका हम रस निकाल सकें, क्योंकि इसके हमें रस की ज़रूरत पड़ेगी। और दोस्तों, खांसी बहुत ही बुरी बीमारी होती है। खांस खांस कर परेशान हो जाते हैं लोग। और आप इस को चाहे बड़ा हो, चाहे बूढ़ा हो या फिर बच्चा हो, आप इसको किसी को भी दे सकते हैं। जो हमने पत्तों को कूटा है उन्हें चम्मच से बाहर निकाल लेंगे। उसको निकालने के बाद फिर हमें इसका रस निकालना है चम्मच में। दोस्तों, ये जो तरीका है ये सबसे बेस्ट है और इसमें खांसी जो है वो लगभग 3 से 4 दिन में आराम हो जाता है। अगर पुरानी खांसी है तो 7 से 15 दिन में आराम हो जाएगा। दोस्तों, इसका हमें आधा चम्मच तुलसी का रस लेना है। ये देखिए दोस्तों, ये रस लेना है और 1 चम्मच लेना है हमें शहद का, और इसे हम एक कटोरी में अच्छे से मिक्स करेंगे। ये लीजिए, इस कटोरी में हमने रस को डाल दिया और अब ले लेते हैं 1 चम्मच शहद। दोस्तों, ये 1 चम्मच शहद हो गया और इसको हम करेंगे अब अच्छे से मिक्स। इसको इतना मिक्स करना है कि जो ये तुलसी का पानी है ये शहद के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। दोस्तों, ये एक बहुत ही आसान सा उपाय है जो हर घर में आप कर सकते हैं और आपको आराम भी बहुत जल्दी मिलेगा। और सबसे बढ़िया दवाई है, कोई इसका साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता। तो दोस्तों, इसको डालने के बाद